I would like to start with Mr. Puneet Goenka. Sir, you are a content creator, you are a content presenter, you are a content seller. So, how do you think content has evolved during last 25 years, and are we ready for the next 25 years? I think the biggest change that we are seeing in the content business is that until the last 25 years, predominantly we were programming for the consumer, which means that we chose that what time slot which show will appear. The next 25 is going to be, we have to listen to the consumer as to when he wants to consume the content, on the device that he wants to consume the content, and how he wants to consume the content in terms of format of whether it is 22 minutes, whether it is 10 minutes, whether it is 3 hours for films. So that's the biggest change that we are seeing going forward, Sudhir. Do you think it's much, much more difficult now? I think the power, once it shifts to the consumer, hamare ganit mein wo hota hai na, to the power of N, it is now moved to the power of one. Har ek individual decide karega ki usko kis hisab se content consume karna hai aur kis tarah ka content consume karna hai. Aur hum, as content creators, agar us need ko fulfill nahi kar payenge, to hum piche reh jayenge. So it's not by force, it's by choice now. Javed sahab, media aur entertainment industry ne tab shuruaat ki thi, jaisa main bata raha tha, test match ke daur se shuruaat ki thi, aur ab hum T20 ke daur mein aa gaye hain. Us waqt main to news mein kaam karta hoon, koi khabar dekhne ke liye raat mein 9 baje ka intezar karna padta tha, koi choice nahi thi. Aur aaj logon ko khabar ek click ke saath chahiye. आज लोगों को एक गाना एक क्लिक के साथ चाहिए. दे डोंट वॉन्ट टू वेट. और आपके साथ सबसे अच्छी बात यह है कि आप उस जमाने में भी बहुत रिलेवेंट थे और आज के जमाने में तो शायद और भी ज्यादा बिजी हैं. सो हाउ डू यू सी दिस जर्नी? सी, आई बिलीव दैट लाइफ डजंट ऑफर यू सच सिंपल चॉइसेस लाइक गुड एंड बैड, अदरवाइज यू विल चूज द गुड एंड लीव द बैड. द प्रॉब्लम इज दैट लाइफ ऑफर्स यू पैकेजेस. And every package has something good and something bad. And you keep wondering which is the better package. It's wonderful that because of the technology, we have developed speed. Now, we used to write letters, and the letter would take 3 to 4 days to reach, then another 3 or 4 days to get the response and so on. And today it can happen within 1 minute. You can send your message and get it back, get the response back. So, because of this speed of communication, it is understandable that the attention span has shrunk. So what has happened, which is not desirable, on one hand it is wonderful that we are able to communicate so quickly, that we are gaining speed at the cost of depth. This is in cinema, this is in life, and this is quite often on TV. Tempo has increased, but in music, tempo has increased, the depth has gone. So we should save tempo. I'm not saying that we should go back to the tempo of Sehgal days, or say 40s or 50s when things were moving in a very slow, leisurely manner. But we should find a balance between the tempo and the depth. That's what I feel. जावेद साहब, ये कहना सही होगा कि आजकल के जो गाने हैं, सॉन्ग्स में से उनकी सोल निकल गई है. दे आर सॉन्ग्स बट दे डोंट हैव अ सोल. अब ये ऐसा तो है नहीं कि गाने मार्स या मून पे बनते फिर यहाँ भेज दिए जाते हैं. गाने तो इसी समाज में बन रहे हैं ना, और जो लोग बना रहे हैं वो भी इसी समाज से आए हैं, और जो लोग उसे प्रोड्यूस कर रहे हैं वो भी इसी समाज के हैं. ये कहीं बाहर से नहीं आए. आपका जो, किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि मुझे एक सोसाइटी के एडवर्टाइजमेंट दिखा दो, मैं तुम्हें उस सोसाइटी के बारे में सब कुछ बता दूंगा. तो ये मैनिफेस्टेशन है, ये बीमारी नहीं है. ये बीमारी का मैनिफेस्टेशन है कि गाना ऐसा बन रहा है. ये समाज में क्या हुआ है कि अब गाने ऐसे होने लगे हैं? हमें ये सोचना चाहिए. गानों में गड़बड़ है, लेकिन ये गानों में गड़बड़ ऊपर से नहीं आई है, ये गानों में गड़बड़ समाज से आई है. कहीं समाज में कुछ हुआ है.
हमने पिछले 40 साल 45 साल 50 साल अपने बच्चों को लिटरेचर पढ़ाया? नहीं पढ़ाया। हमारे जो क्लासिकल डांस हैं, क्लासिकल म्यूजिक है, फोक लोर है, हमारे जो माइथोलॉजी है, हमारे बच्चे जानते हैं? नहीं जानते। तो जब हमने उन्हें ये सब कुछ सिखाया ही नहीं, तो फिर हमें शिकायत किया है कि साहब वो पहले तो राग पे गाने बनते थे, अब नहीं बनते। आपने राग कभी सुनाया था बच्चे को? तो फैक्ट ये है कि जो हमारे समाज में बोया जा रहा है, वो आप इन गानों में, इन फिल्मों में, इन सीरियल्स में काट रहे हैं। और कहते हैं कि जो कुछ आप टीवी पर देखते हैं और जो कुछ आप सुनते हैं, फिल्मों में देखते हैं, वो असल में समाज का एक आईना होता है। अनुराग, आप तो इतने बड़े कंटेंट क्रिएटर हैं, आपने टीवी के लिए कंटेंट बनाया है, आपने बड़े पर्दे के लिए कंटेंट बनाया है, डिजिटल के लिए बनाया है, आप क्या समझते हैं, व्हाट इज़ द बिगेस्ट चैलेंज नाउ, खास तौर पर ऐसे में जब ऑडियंस के पास चॉइस बहुत है, ऑडियंस बहुत सो कॉल्ड मैच्योरिटी आ गई है, और ऑडियंस एक मिनट में डस्टबिन में फेंक देता है प्रोडक्ट को जो आपने 6 महीने में, 1 साल में मेहनत से बनाया होता है? चैलेंजेस तो बहुत हैं, लेकिन ये चैलेंजेस का भी मज़ा है। और हमने असर देखा, फिल्मों की बात कहूँ, जैसे हॉलीवुड में जैसा होता है, हम उसे सिर्फ 10 साल पीछे रहते हैं हर चीज़ में। यही चैलेंजेस हॉलीवुड में 10 साल पहले आया था, सब जब नेटफ्लिक्स, अमेजन, सारे डिजिटल आए थे, सेम थिंग। तो वही दौरे से हम गुजर रहे हैं। और मुझे लगता है कि देखिए, हम लोग हमेशा ये कह के बच जाते फिल्म मेकर कि ये ऑडियंस यही चाहता है, जैसे जावेद साहब ने कहा कि दिस इज़ व्हाट। लेकिन मुझे लगता है कि कहीं हमारी भी थोड़ी सी ड्यूटी होती कि हम थोड़ा सा चैलेंज करें, टेस्ट बदलने की कोशिश करें। कई बार उस कोशिश में फेल हो जाते हैं, लेकिन एक फिल्म मेकर की और किसी भी क्रिएटिव पर्सन की और किसी भी चैनल की ड्यूटी होती है कि आप थोड़ा सा परखें, एक थोड़ा सा रिस्क लें, देखें कि ये नया चीज़ ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। सो आई थिंक ये करना हमें बहुत ज़रूरी है। डिजिटल आने से फिल्मों में बिजनेस में नुकसान तो हुआ, लेकिन फ़ायदा भी हुआ है। अभी हमारे पिक्चर बेच रहे, हम सैटेलाइट में बिकती है, डिजिटल में बिकती है, तो जितने थिएटर से अर्निंग होती है उतनी इन एवेन्यू से भी हो जाती है। सो इसकी अच्छी साइड भी है, बुरी साइड भी है। जी मकरंद, हमने देखा, हमने फिल्मों की बात की, टीवी की बात की, 25 साल में टीवी, सोशल मीडिया, फिल्म, सब कुछ बहुत अलग दौर में चला गया। वेयर इज थिएटर? नाटक एक ऐसी विधा है, मुझे ऐसा लगता है 25 साल पहले उस दौर से गुजरते गुजरते इतनी बात समझ में आई कि एक जमाने में अमेटर और प्रोफेशनल ऐसा थिएटर हुआ करता था। अमेटर थिएटर का मतलब ये था कि वो नौकरी भी करता है, बैंक में नौकरी करता है और फिर रिहर्सल के लिए जाता है। प्रोफेशनल वो था जो दिन भर नाटक करता है। अब आप 25 साल पहले जब एडवेंट ऑफ टेलीविजन था नहीं, तब लोगों के पास समय बहुत था। आज वो एक्टर भी 2 नाटकों की रिहर्सल कर रहा है साथ में, और हो सकता है उसी दिन उसके 2 शोज हो, दोनों नाटकों के। तभी अमेटर का दर्शक भी अलग था। अगर हम कहें कि रंगकर्मी कौन है, तो मुझे ऐसा लगता है दर्शक। हमेशा से कहा गया है कि अगर देखने के लिए एक आदमी भी बैठा हो तो वो नाटक घट जाता है, उसे नाटक मानते हैं। पर 25 सालों में यदि हमने कुछ देखा, एक चीज हमेशा से कायम रही है, वो मुझे ऐसा लगता है कि दर्शक हमेशा से सहनशील रहा है। आज भी मुझे ऐसा लगता है दर्शक बहुत सहनशील है। यहाँ पर कम से कम असहनशीलता नहीं है। बिल्कुल नहीं है। इसका कारण है, नाटक एक ऐसी विधा है जिसको साहित्य की भी विधा माना जाता है, अगर हम उसमें थोड़ी सी कल्पना जोड़ दें। क्योंकि अगर हम उसकी परिभाषा अगर नाटक की इतनी कह दे कि किसी भी अनुकृति का अनुकरण करना ही अगर परिभाषा है नाटक है, तो उस नाटक को अगर थोड़ा कल्पना से जोड़ दो तो साहित्यिक मूल्य उसमें आ जाता है। सहनशील इसलिए है क्योंकि वो ह्यूमन है, इंसान का, इंसान के लिए रचा हुआ इंसान का नाटक इंसान देख रहा है। जी जी जावेद जी, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, अच्छी बात है कि आप ऐसा सोचते हैं। सच ये है कि सहनशीलता सबसे ज्यादा नाटक में है, उससे कम सिनेमा में है और उससे कम टेलीविजन में है। जिसकी वजह कोई इंसानियत से नहीं है, उसकी वजह है कि थिएटर में 100, 200, 250, 300 लोग होते हैं, उनके सामने उठ के जाना ज़रा शर्मिंदगी की बात होती है, तो बैठा रहता है मजबूरी में अगर बोर भी हो रहा है तो। सिनेमा हाउस में कंपैरेटिवली अंधेरे का फ़ायदा होता है, तो थोड़े बहुत उठ भी जाते हैं, आमतौर से नहीं उठते। और सबसे कम सहनशीलता है
जब हाथ में रिमोट कंट्रोल है, कोई सहनशीलता नहीं था। ये मजबूरी है जिसे आप सहनशीलता समझ रहे हैं। मैं ये बात तो सही बात है, पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर जिंदा रहना है और 25 साल में अगर नाटक जिंदा इसलिए है, मुझे ऐसा लगता है, मुझसे हमेशा कहा जाता है कि तुम क्यों नाटक कर रहे हो, क्योंकि नाटक का जो खर्चा होता है, और अगर आप कह रहे हैं 100-200 दर्शक अगर बैठे हैं, तो उस नाटक को करते रहना अपने आप में बहुत मुश्किल है। तो सहनशीलता मुझे ऐसी लगती है वो वहाँ है, वो जो 100 लोग हैं, जब मुझसे कोई कहता है कि मकरंद तुमने वो नाटक क्यों बंद कर दिया, और एक महिला मिली मुझे, और वो महिला होम्योपैथ डॉक्टर है, अपनी लड़की के साथ थी, उन्होंने कहा कि मैं डॉक्टर हूँ, मैंने आपका नाटक 7 साल पहले देखा था और आपने वो नाटक बंद कर दिया। मैंने कहा हाँ, क्योंकि उसमें प्रोफेसर स्टूडेंट से अनुराग कश्यप, सोनाली कुलकर्णी, अब वो खुद प्रोफेसर हो गए, तो अब कहाँ से नाटक करें, तो भाई नाटक बंद हो गया। तो उन्होंने क्यों किया आपने नाटक, क्यों की? तब मेरे अपने कोई सवाल थे, निजी सवाल थे, जो मेरे जीवन के सवाल थे, लेकिन वो जब नाटक देखा था उससे मुझे उसके जवाब मिल गए थे। तो वो नाटक आप फिर से लाइए, हो सकता है मेरे जैसा कोई एक और ऑडियंस में बैठा हो। मुझे लगता है कि नाटक इस विधा को बहुत ही पर्सनली लिया जाता है, मे बी पर्दे के साथ शायद उतना तालमेल हो। मेरा कोई क्वेश्चन है कि आपको क्या ऐसा लगता है कि जो थिएटर है उसमें वो बहुत इमोशन से भरपूर है, वो उसमें ह्यूमेन है अभी, और बाकी का जो टीवी है, फिल्म है, ये सब मशीनी बन गए हैं, ऐसा लगता है आपको? नहीं, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। सब चीज़ों को जिंदा रखने के लिए, टेलीविजन को, फिल्म को, कुछ हमें चीज़ों को बदलनी पड़ेगी। नाटक को क्यों ना थिएटर से निकाल कर, ऑडिटोरियम से निकाल कर, हम क्यों नहीं इसको बाहर लेके आते हैं? थिएटर को भी लोगों को तो लेके जाना पड़ेगा। जी, जी, जी। लोग अगर नहीं आ रहे तो हम थिएटर को लोगों तक कैसे लेके जाएं, इसके तरीके ढूंढने पड़ेंगे, तब वो थिएटर जिंदा रहेगा, मुझे ऐसा लगता है। मैंने किया ना, नीलाद्री कुमार का अपना ऑडियंस है, तो मुझे ऐसा लगा कि क्यों ना एक नाटक ऐसा किया जाए जहाँ नीलाद्री कुमार, जो हमारे बहुत बड़े मेस्ट्रो है, सितारिस्ट, तो उन्होंने हमारा नाटक देखा था, उन्हें पसंद आया था, अब हम उनके काल तो हमेशा रहे, तो हम दोनों में बातचीत हुई क्या होगा, 1.5 साल लगा, लेकिन हमने ये बात निकाली अगर नाटक में संगीत है तो संगीत में भी नाटक है। और फिर हमने वो एक नाटक किया जिसमें नीलाद्री लाइव बजाता है और मैं लाइव परफॉर्म करता हूँ, मेरा मोनो एक्ट, एंड दैट इज कॉल्ड पत्नी। उससे एक ही बात हुई, मुझे पता नहीं कितनी तादाद में लोग आए, लेकिन एक ऐसा वर्ग था जो नीलाद्री का वर्ग रहा, उन्होंने नाटक देखा, और जो नाटक का वर्ग था उन्होंने नीलाद्री को सुना। तो मुझे लगता है कि ये जरूर अनुराग ने जो बात कही कि हमें बाहर निकलना होगा, मतलब उसके जो सीमित दायरे, जो हमारे एक कन्वेंशनल वे ऑफ थिएटर है। एक आपने कहा कि कहाँ क्या होता है, तो एक बहुत इंटरेस्टिंग बात रही, कानपुर में नाटक कर रहे थे तो मुझे बुला लिया गया, रियल इस्टेट वाले ने कहा कि आइए यहाँ रिबन काटिए। मैंने कहा ओके काटता हूँ, एक ही है शर्त है, आपको नाटक देखना पड़ेगा। तो बोले नाटक तो हमने कभी देखा नहीं, उसका कारण होगा कानपुर में एक जमाने में बहुत नाटक खेले जाते थे लेकिन हाल ही में बंद हो गए थे। तो मैंने कहा आपको आना पड़ेगा, तो रियल इस्टेट एजेंट वाला आके बैठ गया, तो यूं पसार के बैठ गया, पूरा नाटक शुरू हुआ। धीरे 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 ऐसा आदमी धीरे धीरे ऐसा हुआ, और फिर ऐसा नाटक देखा और कहा कि नाटक खत्म हो गया, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। और वो आया और उसने कहा आज हमने ऐसा नाटक देखा, जीवन का नाटक देखा कि हम भाव विभोर हो गए। अब ये वर्ड तो रियल एस्टेट एजेंट वाले के पास कहां से आया भाई? तो मुझे लगता है कि अगर जिंदा दिल, अगर आदमी इंसान को जिंदा रखना है, तो इस विधा का इसलिए है क्योंकि मैं यहां खड़ा हूं, यहां आपसे संवाद साध रहा हूं। मेरे मन में अभी मैं अविचार हूं, विचारपूर्वक हूं, निर्विचार हूं, तीनों अवस्थाएं यहां सामने हैं आपके। मुझे लगता है वही एक नाटककार जो करता है और एक कलाकार जी उस वस्तु को लोगों के सामने, जो उसका कथा है, उसकी जो कथा है लोगों के सामने रखता है, तो वो जीवित है, उस वक्त के लिए जीवित है। जी, वी हैव मिस्टर अमित गोयनका विद अस। अमित जी, वी हैव सीन जी हैज एक्चुअली एक्टेड लाइक इंडियाज ब्रांड एम्बेसडर, इफ यू सी हाउ जी हैज टेकन द इंडियन कॉन्टेंट अब्रॉड, एंड टुडे वी गो टू 170 कंट्रीज, बट लास्ट 25 ईयर्स वर द ईयर्स ऑफ ब्रॉडकास्ट, नाउ नेक्स्ट 25 ईयर्स पीपल आर सेइंग आर द years of digital.
So how do you differentiate between, do you think that we need a specific content for digital now? So, thank you, Sudhir. International market, yes, you are right to say that Zee is definitely India's ambassador to the world. We took Zee to the international markets starting in 1994. We've been in international markets for 23 years. And we cover outside of India almost equivalent number of people. So if 1.3 billion is our audience today, 50% of that is outside the country. And they're all consuming Indian content. We do not, we've started producing international content very recently. As of now, this entire audience consumes only Indian content, whether it is in Indian languages or the language of their choice. Today, Zee produces content in 9 different languages outside of Indian languages. Now, when it comes to the next 25 years, for sure, I think we would need to create more and more local content. But I still believe, and I think our belief at Zee has been clear, that 80% of the content will always remain Indian content for our audience. And our next 5-year target is 3 billion audience. That is not going to come only from India, it is going to come from the global markets. So whether digital or broadcast, I don't differentiate on the platform. Platform can be any, but I think the content is powerful enough. We've seen it. I mean, I can show you some fan mails we get in Germany, Latin America, where you would not think our content would work, but it does beautifully. But as people say that digital platforms, the content is being consumed like instant noodles. They don't want to wait. So do you think the same chef can make this content, or you will need a different set of chefs? I think storytelling is storytelling. You know, it's now, like Punit mentioned a little while back, whether it's in 5-minute format or 10 minute or 22 minutes or 3 hours, that's up to the storyteller. But I think content, if it's good content, people will consume it. Puniji, in last 25 years, people have sweared by Zee. Zee is part of their family. And you know, when you go to the rural areas, people don't call it Zee, they always call it GTV. And GTV means TV. TV means GTV. So do you think people will remain loyal to a particular channel, that loyalty is going to go away? It does not depend on the channel or the faces. People are looking for good content, and wherever they find it, they'll go and they'll vanish from any platform if you don't give them what they want. So I think, Sudhir, firstly, you're right in saying that if you do not give content that the consumer wants, they will move to wherever the content is available. But I can also say this in the same breath, that the consumer has given Zee the respect and enough chances for them to come back again and again. In my 12 years at Zee, I have seen 3 downturns. I have seen 3 times where Zee has gone to a number 3 position, number 4 position. And when I say Zee, I mean the flagship channel, the Hindi GEC channel. But every time we have come back with the content that the consumer resonates with, I think wo unki tolerance Zee ki taraf thodi zyada hai. Jaldi maaf kar dete hain. Wo jaldi maaf kar dete hain. Wo bahut maafi ki to baat hi nahi hai. Matlab aisa nahi hai ki wo naraz ho jate hain. वो सिर्फ यही वेट करते रहते हैं कि कब जी अब कुछ अच्छा कोई और कुछ नया करेगा. एंड द मोमेंट वी डू समथिंग दे ग्रैब ऑन टू इट. तो आपका कहना सही है, जी टीवी उनके टीवी में नहीं है, उनके दिलों में बसता है. और वही रीजन है कि 25 साल से हम टीवी का नाम, प्राइवेट टीवी का नाम जी टीवी है या जी टीवी है. जावेद साहब, मैं आपको कुछ पंक्ति पढ़कर सुना रहा हूं. हम तो बचपन में भी अकेले थे, सिर्फ दिल की गली में खेले थे. एक तरफ मोर्चे थे पलकों के, एक तरफ आंसुओं के रेले थे. आपको लगता है इन पंक्तियों के कद्रदान
अभी भी आपको मिलेंगे, इस युग में भी मिलेंगे और अगले 25 साल तक मिलते रहेंगे, या यू विल हैव टू राइट अ डिफरेंट सेट ऑफ लाइंस नाउ फॉर दिस ऑडियंस? मिलेंगे और मिलते हैं, मिलते रहेंगे, इसलिए कि थोड़ा मोरालिटी सोसाइटी की चेंज हुई है. एक ब्रावाडो का एटीट्यूड जो है वो कूल है, ये मानना कि आप लोनली फील कर रहे हैं, ये मानना कि हम दुखी हैं, तन्हा हैं एक पल में, ये अब ज़रा वर्चू नहीं रहा है. देवदास हैज़ गॉन आउट ऑफ फैशन. तो अब वो सही है कि लोग नहीं कहते, और इसी वजह से आप देखिए पहले हमारी जो हिंदी फिल्में होती थी उसमें कम से कम दो उदास सैड सॉन्ग होते थे, अब बहुत रेयरली होते हैं. तो क्या लोग अब सैड नहीं होते? लोग क्या मोहब्बत में नाकाम नहीं होते? नहीं होते तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशंस, लेकिन मेरा तो ख्याल है अभी भी होते हैं. तो लोग क्या तन्हा नहीं फील करते? तन्हा फील करने के लिए आप जंगल में अकेले छोड़ दिए जाएं या डेजर्ट के बीच में छोड़ दिए जाए, ज़रूरी नहीं. तन्हाई तो असल में वो होती है जो आपको भीड़ में महसूस होती है.